नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ वेदा में, जहां हम लाते हैं आपके लिए हर दवाइयों की जानकारी, सच्ची और पूरी जानकारी। आज हम बात करने वाले हैं सिनारेस्ट सिरप के बारे में, जो खासकर सर्दी, खांसी और जुकाम में दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सिनारेस्ट सिरप एक बहुत ही मशहूर कोल्ड और कफ रिलीफ सिरप है। यह बच्चों और बड़ों दोनों के लिए दिया जाता है। इसमें 3 मुख्य कॉम्बिनेशन होता है। पहला, क्लोरफेनेरामाइन, जो एलर्जी को कम करता है। दूसरा, फेनिलेफ्रिन, जो नाक बंद होने की समस्या में राहत देता है। तीसरा, पैरासिटामोल, जो बुखार और सिर दर्द को कम करता है। दोस्तों, अब जानते हैं इसके उपयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग सर्दी जुकाम में किया जाता है, खांसी और छींक आने पे दिया जाता है, सिर दर्द और गले के दर्द में इसका उपयोग किया जाता है, बुखार और नाक बंद होने पर इसका उपयोग किया जाता है। यह एक मल्टी सिम्टम रिलीफ सिरप है, जो एक साथ कई परेशानियों में काम करता है। दोस्तों, बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो सिनारेस्ट सिरप की कीमत लगभग 70 से 90 रुपये के बीच में होती है, लेकिन प्राइस ब्रांड और मेडिकल स्टोर के अनुसार थोड़ा अलग हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी डोज और मात्रा कितना दिया जाता है। बच्चों के लिए, अगर बच्चा 2 से 6 साल का है तो इसको 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। अगर कोई बच्चा 6 से 12 साल के बीच के है तो उसे 5 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। अगर 12 साल से ऊपर है तो उसे 10 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं, लेकिन हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या-क्या हैं। दोस्तों, हालांकि यह सिर्फ सुरक्षित है, लेकिन कुछ लोगों को हल्के साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे नींद या चक्कर आना, मुंह सूखना, उल्टी या पेट दर्द, सिर दर्द। अगर कोई गंभीर एलर्जी या रिएक्शन हो तो डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। दोस्तों, सिनारेस्ट सिर्फ एक बहुत असरदार दवा है, लेकिन इसे बिना डॉक्टर के सलाह के ना लें। हर व्यक्ति की बॉडी अलग अलग होती है, इसलिए डोज भी अलग हो सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, हेल्थ वेदा चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको मिलती रहे हर दवा की सही जानकारी। धन्यवाद।